أعوذ بالله السميع العلي العظيم من الشيطان اللين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق الصلاة والسلام والتحية والإكرام والمحبة والعرفان والحق والبيان والكتاب والقرآن والشريعة والأحكام والحجة والبرهان سيدنا ونبينا ومولانا ومولى الثقلين صاحب الكعبة قوسين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد اہل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین المنتجبین المنتخبین الذین اذهب اللہ عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا ولعنة اللہ علی آدائہم وقتلتہم وغاصب حقوقہم ومنکر فضائلہم ومصائبہم وجلالتہم وسخاوتہم وطہارتہم وولایتہم وعظمتہم وعطشہم اجمعین من الان الی قیام یوم الدین اللہم عذبہم عذاباً یستغیثو منہو اہل النار آمین رب العالمین اما بعد فقد قال اللہ سبحانہ تبارک و تعالی فی محکم کتاب الحمید والفرقان المجید وقول الحق بسم اللہ الرحمن الرحیم فلا اقسم بمواقع النجوم وَإِنَّهُ لَقَسَمٌ لَوْ تَعْلَمُونَ عَظِيمٌ إِنَّهُ لَقُرْآنٌ كَرِيمٌ فِي كِتَابٍ مَكْنُونٌ لَا يَمَسُّهُ إِلَّا الْمُطَهَّرُونَ بزرگان مذہب و ملت برادران ایمانی عاشقان محمد اور آل محمد علیہ السلام خصوصی کرم ہے شہزادی اولیاء جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کہ جو گفتگو کل ہمارے اور آپ کے درمیان شروع ہوئی تھی وہ آج اپنے دوسرے مرحلے میں داخل ہو رہی ہے۔ کل کی گفتگو آپ کے پاکیزہ اور مطہر حافظوں میں محفوظ ہوگی۔ کل کی گفتگو میں میں نے یہ عرض کیا کہ صدیق کسے کہتے ہیں اور ہماری شہزادی صدیقہ ہے، ایسی صدیقہ ہے کہ جو کہہ دے وہ ہو جائے۔ اس کی کئی دلیلیں میں نے آپ کی خدمت میں عرض کی۔ بات کو آگے بڑھانے کے لیے ایک آیت کا سہارا لیتا ہوں۔ بہت مشہور آیت ہے کہ آواز آ رہی ہے یا ایہا الذین آمنوا
اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین۔ اے صاحبان ایمان، تقوی اختیار کرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ یہ آیت جب تک آیت رہے گی مومنین کی آمد رہے گی، جب تک مومنین رہیں گے یہ آیت یوں ہی اعلان کرتی رہے گی۔ اے صاحبان ایمان، تقوی اختیار کرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ اب یہ مومن کون ہے؟ پہلے مومن تلاش کرو تاکہ سچے مل جائیں۔ مومن تلاش کرتے ہوئے ہم پہنچے جناب امیر کے پاس۔ ایک شخص نے آگے پوچھا، مولا یہ بتائیے کہ مومن کسے کہتے ہیں؟ توجہ، مولا یہ بتائے مومن کسے کہتے ہیں؟ سرکار امیر مسکرائے اور مسکرا کے کہا، مومن کی پہلی شان، پہلی صفت یہ ہے کہ اگر وہ دیوار کو حکم دے تو دیوار سونے کی ہو جائے۔ پڑھے لکھے حضرات بیٹھے ہیں، میرا جملہ پہنچ گیا جن تک پہنچنا تھا۔ جیسے ہی کہا میرے مولا نے کہ مومن کی پہلی شان یہ ہے کہ وہ دیوار کو حکم دے دیوار سونے کی ہو جائے، اب جو مڑ کے اس نے دیکھا تو دیوار سونے کی ہو چکی تھی۔ کہاں ہے آپ؟ توجہ چاہ رہا ہوں، دیوار سونے کی ہو چکی تھی۔ اس نے کہا یا علی، آپ نے تو اسے حکم دیا نہیں۔ کہ یہی تو مومن میں اور امیر المومنین میں فرق ہے۔ یہ مومن اور امیر المومنین میں فرق ہے۔ مومن کو کہنے کی ضرورت ہے، امیر المومنین کو ارادے کی ضرورت ہے۔ ارادے کی ضرورت۔ کل یہیں پہ بات مکمل کی تھی، یہیں پہ بات مکمل ہوئی تھی نا، علی کو کہنے کی ضرورت نہیں، ارادے کی ضرورت۔ اب آیت سنیے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون۔ کہا ہے آپ، توجہ چاہ رہا ہوں، وہ ذات ہے جو ارادہ کر لے تو شے وجود میں آتی ہے۔ بس دو ذاتیں ہیں جو ارادہ کر لے تو شے وجود میں آئے، ایک اللہ ہے، دوسرے آل محمد۔ توجہ، دو ذاتیں ہیں، ایک اللہ کی ذات، دوسرے آل محمد کی ذات۔ جو ارادہ کر لے شائع وجود میں، اگر موت کا ارادہ تو زندگی نہیں، زندگی کا ارادہ تو پھر موت نہیں۔ اسی لیے ہم موت سے گھبراتے نہیں۔ یہاں تک میں لے آیا ہوں، اب اس کے آگے تو آپ جانے، مولا کی عقیدت جانے۔ ہم موت سے نہیں گھبراتے بلکہ موت ہم سے گھبراتی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ موت کی شکل تو بہت بھیانک ہے، مگر ہم عاشق علی اسے اتنا خوبصورت بنا لیتے ہیں کہ دل کرتا ہے موت بالکل قریب آ جائے، بالکل قریب آ جائے۔ اب جا کے پڑھیے گا سورہ جمعہ، آواز دی جا رہی ہے، فَتَمَنَّوُ الْمَوْتَ اِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ، اگر تم سچے ہو تو تمنا موت کیوں نہیں کرتے؟ کہا ہے آپ، توجہ چاہ رہا ہوں، اگر تم سچے ہو تو تمنا موت کرو۔ میں نے اس آیت پر بہت غور کیا کہ یہ سچے سے موت کا کیا تعلق، ایک ہی بات سمجھ میں آئی۔ کیا کہا؟
अगर तुम सच्चे हो तो तमन्नाएं मौत करो। इसका मतलब यह हुआ इधर मौत आई उधर सच्चे से मुलाकात हो गई। इधर मौत आई उधर सच्चों से मुलाकात और ऐसे सच्चे जो कहते हम तो मौत से नहीं घबराते। अब पूरी दुनिया हमें मार रही है, पूरी दुनिया हमारी दुश्मन बनी है। सुनिएगा बात यहां तक आ गई है तो मैं अर्ज किए बगैर तो आगे नहीं बढ़ सकता। पूरी दुनिया हमारी दुश्मन है। पाकिस्तान में कितने मारे जा रहे हैं, इराक में, पूरी दुनिया हमें मार रही है और फिर भी सर खुजा रहे हैं बैठे हुए कि ये कौम इतना मारी जा रही है फिर भी खत्म नहीं हो रही। अब एक जुमला तारीखी जुमला है आज की इस गुफ्तगू का, चाहे जैसे सुनिएगा। पहले मैं एक जुमला हम्मादे अहले बैत का पढ़ दूं ताकि उससे सहारा मिल जाए मुझे। हम्मादे अहले बैत कहते हैं जहां अली चार दिन रहे वो काबा। जुमला कहूं शहीद का जुमला है, जहां अली चार दिन रहे वो काबा, जहां हर वक्त रहे वो मोमिन का दिल। कहां है आप, तवज्जो चाह रहा हूं। जहां हर वक्त रहे वो मोमिन का दिल। अब पूरी दुनिया हमें कत्ल कर रही है और फिर भी सर खुजा के कहती है ये कौम मरती क्यों नहीं। तो जुमला सुनते जाओ, ये कौम मरना तो चाहती है मगर अली की मोहब्बत मरने ही नहीं दे रही। ये कौम मरना तो चाहती है मगर अली की मोहब्बत, क्योंकि दिल में तो अली बैठा है। उठते हैं तो अली, बैठते हैं तो अली, चलते हैं तो अली, बोलते हैं तो अली, हर लम्हा अली। ये अली मरने ही नहीं देता। अब जुमला सुनिएगा, अब इसे क्या किया जाए, इसे क्या किया जाए कि अली की मोहब्बत हमें मरने नहीं देती। हाय तवज्जो चाह रहा हूं जुमले पर, अली की मोहब्बत हमें मरने नहीं देती और अली की अदावत उन्हें जीने नहीं देती। तवज्जो है, अली की मोहब्बत हमें मरने नहीं देती और अली की अदावत उन्हें जीने नहीं दे रही है। अंदर ही अंदर घुट के मरे जा रहे हैं। अली की मोहब्बत हमें मरने नहीं दे। कितने मार दिए, कितने कत्ल कर दिए, सैकड़ों हजारों की तादाद में कत्ल कर दी। क्यों? क्यों? मजलिस से हुसैन रुक जाए तो जरा अक्ल के नाखून खरीदो। मजलिस से हुसैन तो नहीं रुक सकती। तुम जुमला सुनिएगा, एक अजादार मारते हो मजलिस रोकने के लिए और इधर एक अजादार मरता तो भर जाती है मजलिस। अरे भाई कहां है आप, तवज्जो चाह रहा हूं भाई, तवज्जो चाह रहा हूं। आठ मजलिस से बहुत जाती है, एक अजादार मरता है आठ बढ़ जाती है। आठ तो वो है जो अहले खाना करेंगे, तीजा दसवां बीसवां महीना चालीसवां तिमाही छमाही बरसी। अब अगर शायरे अंजुमन एक ये बढ़ी, जाकिरे हुसैन जहां जहां जिक्र करने गया। हाय हाय तवज्जो तवज्जो चाह रहा हूं, मजलिस से बढ़ती चली गई। हम
तो बहुत महदूद अदादारी कर रहे थे, आपका शुक्रिया कि आपने हमारी अदादारी बढ़वा दी। एक सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, आप तो बहुत महदूद अदादारी कर रहे थे, हम तो बहुत महदूद अदादारी कर रहे थे, बहुत महदूद, बहुत महदूद, मगर शुक्रिया क्या आपने अदादारी बढ़वा दी। अच्छा हम तो अदादारी में मसरूफ थे, हम तो ये गिन भी नहीं पाए कि हमारे कितने मारे गए, हम तो ये गिन भी नहीं पाए कि हमें कितने मारे गए। अब आप खुद जोड़िए, जितनी मजलिस से बढ़ती जाए उतने आपने मारे हैं, ये तो आप खुद ही गिनिए कि कितने मारे हैं, कितनी मजलिस बढ़ गई। पूरी तकरीर का अब तक की सबसे कीमती जुमला है, चाहे जैसे सुन लीजिएगा, तुम होश के नाखून खरीदो, अदादारी मिटाने पर लगे हुए हो, अदादारी नहीं मिट सकती है, इसलिए नहीं मिट सकती क्योंकि अदादारी का वादा खुदा ने किसी के पाप से नहीं किया, हुसैन की मां से किया। अदादारी का वादा खुदा ने किसी के पाप से नहीं किया है, हुसैन की मां से वादा है। या लफ्ज बदल के कहूं, अरे सिद्दीका से वादा है। तो जब तक वो मोहब्बत मुर्दाबाद मुर्दा यार मसल्ले अला मुहम्मद अहमद। तो एक सिद्दीक का एक सिद्दीका से वादा है, जब तक वो सादिक रहेगा तब तक ये सिद्दीका रहेगी, जब तक ये सिद्दीका रहेगी यूं ही अदादारी होती रहेगी। इसके मिटाने वाले तो मिट जाएंगे, और तुम हमें शहादत के दर्जा ले जाते हो और ये सोचते हो कि हमने मार दिया तो ये मिट जाएगा। नहीं, शहादत मरने ही कहां देती है। हाय हाय हाय, जुमले की कदर नहीं की आपने, शहादत मरने ही कहां देती है। तुमने एक बाखरुन निम्र को मारा था, पूरी कौम बाखरुन निम्र बन चुकी है। एक मारा था ना, देखिए शहादत का मौजजा है ये। यहाँ जितने बैठे हैं मैं कसम दे रहा हूं, बताइए उनकी शहादत से पहले कोई जानता था उन्हें, मगर शहादत के बाद बच्चा भी जानता है, बूढ़ा भी जानता है, जवान भी जानता। इसका मतलब यह हुआ शहादत गुमनाम नहीं करती है। हाय हाय हाय, तवज्जो तवज्जो चेहरा, शहादत नामवर बना देती है। तो एक सिद्दीका से वादा, अब मोमिन मुत्तकी हो जाए और सच्चों के साथ, मोमिन की शान तो आपने सुन ली, जो कह दे वो हो जाए, तो मुत्तकी उससे ऊपर और फिर सादिक। या अय्युहल्लज़ीना आमनु इत्तकुल्लाह वकुनु मा सादिकीन, सच्चों के साथ हो जाओ। आइए हम तफसीर से बाद में पूछेंगे, पहले कुरान से कुरानी के बारे में पूछते हैं। एक कुरान के सादिकीन के साथ होने का हमें हुक्म दे रहा है, पहले वो सादिकीन तो हमें बता के है कौन। कब मैं बता देता हूँ, सूरह हश्र से आवाज आ रही थी कि जो अल्लाह का फजल और उसकी मर्जी खरीदने के सिवा कोई काम नहीं करते हैं और अल्लाह के नासिर है और उसके रसूल के मददगार है, उलाएका हुम सादिकून, वो सब सच्चे हैं।
कहा है आ तवज्जो जहरा हो वो सब सच्चे हैं जो अल्लाह का फल और उसकी मर्जी खरीदने के सिवा कोई काम ही नहीं करते और अल्लाह के नासिर हैं और उसके रसूल के मददगार उलाएगा हो मुसादे खून वो सब सच्चे हैं। अरे हम ईमान पर बाद में बहस करेंगे। हाय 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 तवज्जो चाह रहा हूं पहले सच्चों पर आओ। आइए सच्चों पर आ जाइए। सबसे पहला सच्चा है अबू तालिब। ने रसूल की उस आलम में मदद की जब कोई नासिर न था। पाला पाल दिया और ऐसे पाला या कुरान ने कसीदा पढ़ा आलम यजिद का यतीमन फावा ए मेरे हबीब क्या मैंने आपको नहीं पाला। कुदरत तुझ पर ये बातें जेब नहीं देती। मेहनत किसी की तमका कोई ले जाए। फाल अबू तालिब रहे हैं अपना नाम कर रहा है क्या मैं कब समझाना चाहता हूँ। अगर बनफ्से नफीस मैं भी आगे पालता तो ऐसे ही पालता जैसे अबू तालिब ने पाला। ऐसे ही पालता जैसे इन्होंने पाल दिया। अब ये हैं पालने वाले ये सच्चे ये सच्चों का काफिला। तो जो कह दे वो हो जाएगा। बस मैं यहीं से अपनी बात से मरबूत हो जाऊं। अली ने सिर्फ नियत की थी गया यहीं पे बात छोड़ी थी ना मैंने मुर्दा हो गया और इरादा किया जिंदा हो गया। फिर जनाब इब्राहिम ने कहा मेरा रब वो है जो मशरिक से सूरज को निकालता है मगरिब में डुबो देता है। तो रब है तो निकाल मगरिब से सूरज। तो जो मगरिब से सूरज को निकालते वो रब। हाय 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 तवज्जो चाह रहा जो मगरिब से सूरज निकाल दे वो रब। अब तहकीक कीजिए कि मेरे अली ने सूरज निकाला ही क्यों। कास्ल में नबी पर आ रही थी वही और नबी का सर अली के जानू पर था और जब वही आ गई तो वक्त नमाज जा चुका था तो नबी ने कहा अली वक्त नमाज चला गया। तुमने नमाज पढ़ी क्या। मैंने तो पढ़ ली। अब शरीयत का मसला बयान करूं। अभी तक आपने फजाइल की किताब से फजाइल सुने अब तौजीउल मसाइल से फजाइल सुने। अगर इंसान बैठ के खड़े होकर नमाज नहीं पढ़ सकता तो बैठ के पढ़े। बैठ के नहीं पढ़ सकता तो लेटे लेटे पढ़े। लेट के नहीं पढ़ सकता तो इशारों में भी नमाज पढ़ ले। अगर डूब रहा है तो सिर्फ नियत काफी है। नबी ने पूछा अली तुमने नमाज पढ़ ली क्या। मैंने तो पढ़ ली भाई। तुमने कैसे पढ़ी क्या। मैंने तो इशारों में पढ़ ली। काली ये मजबूरों की नमाज है। हाय हाय जुमला में बहुत बड़ा कह के गुजर गया हूँ। ये तो मजबूरों की नमाज है क्या करूं। कद्दू मालिक मुख्तार है पलटा सूरज। हाय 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 तवज्जो तवज्जो चेहरा हो पलटाता क्यों नहीं सूरज। अली ने इशारा किया डूबा हुआ सूरज वापस आया। मुझे अली के बुलाने पर हैरत नहीं। हाय हाय तवज्जो चेहरा हो अब यहाँ पर अली के बुलाने पर हैरत नहीं सूरज के आने पर हैरत। क्योंकि उसका निजाम यह है सुबह निकलेगा मगरिब में डूब जाएगा। आज ये अपने रूटीन के खिलाफ जा रहा है। पलट क्यों आया तो सूरज आवाज देगा। देखता नहीं एक सादिक का इशारा हो रहा है। हाय मेरे
मेरा ख्याल सब लोग नहीं बहसात है मेरे, एक सादिक का इशारा, वो अगर आज ना निकला तो फिर कयामत तक इजाजत ना मिलेगी। क्यों? इसलिए कि कायनात बना तो उसने दी है, चला ये रहे। हाय हाय हाय, समझो चाह रहा हूं। कायनात बना तो उसने दी है, चला ये रहे हैं। तभी तो मेरे मौला ने कहा, मैं वो हूँ जो सूरज को निकालता हूँ, मैं वो हूँ जो चांद को निकालता हूँ, मैं वो हूँ जो सितारों की अंजुमन बनाता हूँ, मैं वो हूँ जो हवाओं को जलाता हूँ, मैं वो हूँ जो दरियाओं में रवानी को पैदा करता हूँ, मैं वो हूँ। अगर मैं हुक्म ना दूं तो मलकुल मौत रूह नहीं निकाल सकता है। ये सुन लिया आपने? सुन लिया? अब सुनिए, मेरा मौला मस्जिद कूफा मिंबर कूफा सरकार अमीर फरमा रहे, सुनो सुनो। अल्लाह ने अब विलायत में डूबे हुए सब लोग बैठे हुए हैं, अपने विलायती होने का सबूत देंगे। मेरा मौला कहता है, मेरा एक जुमला नहीं, बेनुआन लफ्ज ब लफ्ज मौला के जुमले। मौला ने कहा, अल्लाह ने ये कायनात खल करना शुरू की, जमीन का फर्ज बिछाया, इसमें इतनी सलाहियत न थी कि ये सब जो शादाब हो सके, इस पर मेरा नाम लिख दिया। हाय हाय हाय, तवज्जो तवज्जो चाह रहा, इस पर मेरा नाम लिख दिया, ये सब जो शादाब हो गई। आसमान का शामियाना ताना, उसमें इतनी सलाहियत ना थी कि वो ठहरा रहे, मेरा नाम लिखा ठहर गया। भाई बोला के फवाइल इतनी खामोशी से अच्छे नहीं लगते, ठहर गया। अल्लाह ने सूरज को खल किया, उसमें रोशनी ना थी, मेरा नाम लिखा, रोशनी अदा हो गई। चांद को खल किया, चांदनी न थी, मेरा नाम लिखा, चांदनी अदा हो गई। दरियाओं को खल किया, रवानी न थी, मेरा नाम लिखा, रवानी आ गई। हवाओं को खल किया, उनमें चलने की ताकत न थी, मेरा नाम लिया, हवा चली, हवा चली। फिर मेरे मौला ने कहा, मैं जमीन पर चंद कदम चला, सुनिएगा तवज्जो, मैं चंद कदम जमीन पर चला, मेरे चलने से, मेरी नालायन से जो गर्द उड़ी, अल्लाह ने उस गर्द को सितारों की अंजुमन बना दिया। अरे भाई कहाँ है, तवज्जो चाह रहा हूं, सितारों की अंजुमन बना दिया, सितारों की अंजुमन बना दिया। वहां सब ऐसे मोमिनीन तो बैठे नहीं थे। हाय हाय हाय, तवज्जो चाह रहा हूं, मजमा प्योर थोड़ी था, कुछ मुनाफिक भी बैठे थे। एक मुनाफिक ने उठ के कहा, या अली या अली, हर जगह आपका नाम, हर जगह आप ही का नाम, हर जगह आप ही का नाम। मेरे मौला ने मुस्कुरा के कहा, ये तो मैं छोटी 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 छोटी, हाय हाय कहाँ है आप, कहाँ है आप, ये तो मैं छोटी छोटी बातें बता रहा हूँ। ये जो अल्लाह ने लफ्ज़े कुन कह के कायनात खल की है, ये भी मैं अली इब्ने अबी है, ये भी मैं अली अपने अभी था। इसका मतलब صلی علی محمد و آل محمد।
बहुत देर से हमारे इमाम के नाम के नारे लग रहे, तो मेरा हक बनता है कोई बात कह के जाऊं, मगर वो आखिर में बयान करूंगा वहीं से रब्ते मसाहिब। मुझे याद दिला दीजिएगा अगर मैं भूल जाऊं तो रहने तकरीर। मगर गुजारिश है कि इतनी बुलंद सलावात पढ़े कि महसूस हो कि मजलिस शुरू हो चुकी है। तो मेरे मौला ने क्या फरमाया, जो लफ्ज कुन कहे कि अल्लाह ने कायनात खल्की है वो भी मैं अली। इसका मतलब जो हुआ कि अल्लाह अली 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 कहता गया और कायनात खल्क होती गई अली अली अली। अब कुछ लोगों का ये सुन के दम निकलने लगता है, कब तक अली अली कीजिएगा, कब तक ये पढ़ो ये ना पढ़ो, ये भी एतराज शुरू हो गया है। इसको महसूस करें कसाब, या अली मदद ना कहिए या साहिब ज़बान कहिए। कम वक्तों कम अकलों तुम्हें ये भी नहीं मालूम कितने बड़े शरफ की बात है कि आखिरी को बुलाते हो पहला आ जाता है। हाय हाय तवज्जो चाह रहा हूं, पहले को बुलाते हो आखिरी आ जाता है। ये तो सब मोहम्मद है सब अली। सब मोहम्मद है सब अली, मगर पैगंबर ने सबको मोहम्मद कहा, सबको मोहम्मद कहा, सबको अली नहीं कहा। क्यों? इसलिए कि जिनके गले से एक अली नहीं उतरता उनके गले से पारा अली का। ये सतीश वाले भी मेरे साथ आ जाए, अली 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 है सब मोहम्मद। ये क्यों टकरा रहे हो भाई, ये कीजिए हदीसे किसाना पढ़िए, दुआए कुमाइल पढ़िए। क्यों भाई? का हदीसे किसा का रावी मोतबर नहीं और दुआए कुमाइल का रावी मोतबर। मैं इस मंजिल पर एक ही जुमला कहता हूँ, अगर हदीसे किसा का रावी मोतबर नहीं तो फिर किसी हदीस का रावी मोतबर नहीं। इसलिए कि हर हदीस का रावी सहाबीए रसूल, हदीस किसा की रावी बिन्ते रसूल। मोहम्मद हदीस किसा का बिन्ते रसूल है, अगर ये मोतबर नहीं तो फिर कुछ नहीं। अब अगर मारिफत की कमी है तो मैं क्या करूं? हदीसे किसा भी पढ़ो, दुआए कुमैल। क्या है हदीसे किसा, क्या है दुआए कुमैल? बस एक जुमला है मारिफत के लिए, हदीसे किसा और दुआए कुमैल। जुमला सुनिएगा, दुआए कुमैल वो है जिसमें आले मोहम्मद ने बताया खुदा क्या। दुआए कुमैल वो है जिसमें आले मोहम्मद ने बताया है खुदा क्या है, और हदीसे किसा वो है जिसमें खुदा ने बताया आले मोहम्मद क्या है।
अब अगर उसकी मारफत चाहते हो तो दुआए कुमैल पढ़ो, इनकी मारफत चाहते हो क्या है दुआए कुमैल, सुनिए या सरीर रिजा اغفر لما لا يملك الا الدعاء يا من اسمه دواء وذكره جس کا نام دوا جس کا ذکر شفا اب یہی ہے نا آپ سب یہی ہیں سنیے گا جس کا نام دوا جس کا نام دوا جس کا ذکر شفا اب دلیل دے رہا ہوں کس کا نام شفا کس کا ذکر دوا بیمار ہوئے یا علی ہائے ہائے توجہ چاہ رہا ہوں کس کا نام دوا کس کا ذکر شفا سنیے گیارہ بیویوں کا واحد شوہر سکوت تاری ہو گیا گیارہ بیویوں کا واحد شوہر جب اپنے بدن میں ذوف محسوس کیا تو کسی زوجہ کے در پر نہیں گیا ابو طالب کی بہو کے در پر آیا یہ یاد رہے یا من اسمہ دوا و ذکرہ شفا نتیجہ دے رہا ہوں آیا بیٹی بدن میں زوف ہے اچھا یہ لیجئے چادر ہائے ہائے اڑھا دی چادر اڑھا دی چادر اے نبی آپ خلق عظیم وفائل اللہ کے محبوب ترین نبی ہے کیا آپ نے خدا نہ خواستہ کفر نہ کفر باشد کیا آپ کا بدن اس لائق نہیں ہے کہ کسی کو شفا دے سکے آپ ہاتھ اٹھا دے آپ کے بدن کو زوف مٹ جاتا آپ آدمی میں بتانا چاہتا ہوں کہ جب نبوت کو زوف محسوس ہوتا ہے تو چادر فاطمہ کی ضرورت بدن میں زوف ہو گئی اب حدیث قصہ مجھے پوری نہیں پڑھنا امام حسن آئے امام حسین آئے مولا علی آئے جناب سیدہ آئے پھر جبریل آئے ساری باتیں ہیں ایک دوسری منزل یا من اسمہ دوا و ذکرہ شفا ہمارے اور آپ کے پانچویں امام امام محمد باقر علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم محمد اپنے بستر پہ ایک شخص ملنے آیا مولا سے مصافحہ کیا اس نے ہاتھ کھینچ کے کہا مولا آپ کو تو بخار ہے سنیے گا کہا مولا آپ کو تو بخار ہے کہا مجھے بخار ہے تو ایک تشت میں پانی لے آ ایک تشت میں پانی لے کے آیا وہ مولا نے چلو میں پانی لیا اپنے اوپر چھڑکتے جاتے تھے یا فاطمہ یا فاطمہ یا فاطمہ یا من اسمہ دوا کہا ہے آپ دلت جو چاہ رہا ہوں فوراً شفا مل گئی یہ نام اتنا متبرک ہے کہ شفا تب ہی تو گیارہویں امام نے کہا ہم اس کائنات پر حجت اور ہماری جد ہم پر حجت ہم پر حجت ہے ہماری جد تو جس کا نام شفا ہے یہ ہے دعائے کمیل پلٹو حدیث ہے کس کتاب قال اللہ اعلم یا ملائکتی و سکان السماواتی و عزتی و جلالی انی ما خلقت السماء بقیتا ولا ارضا مدیتا ولا خبرا منیرا ولا شمسا مزیتا ولا فلک یدور ولا بحر یدری ولا فلک یسری الا فی محبت ہاؤلاء الخمسۃ الذین ہم تحت القصا قال اللہ اعلم سنو
जा मलाइकती व सुक्का न समावती। ए मलाइका पर सुकूनत इख्तियार करने वालों, ए रहने वालों मलाइका सुनो, इज्जती व जलाली चैलेंज है, चैलेंज कर रहा हूं। कुरान उठाइए, सामने कुरान रखा हुआ है। अल्लाह ने जाना ने कितनी कसमें खा डाली इसमें, तीन की कसम, जैतून की कसम, तूर की कसम, शहरे बलद की कसम, मदीने की कसम, मक्के की कसम, सितारे की कसम, सूरज की कसम, चांद की कसम, चलते हुए घोड़ों की कसम, उसके हिलाने की कसम। मगर कुरान मजीद में 6666 आयतें हैं, पूरा कुरान खोल के पी जाइए, मगर अल्लाह ने न जाने कितनी कसमें खाई, मगर कहीं अपनी इज्जत की कसम नहीं खाई, अपनी जलालत की कसम नहीं खाई, मगर जब अहले बैत का मामला आया तो अपनी इज्जत की कसम भी खाई, अपनी जलालत की कसम इज्जत की कसम, अपनी जलाल की कसम। मैंने जमीन के फर्श को नहीं बिछाया, मैंने आसमान के शामियाने को नहीं तारा, मैंने दरिया में रवानी को नहीं पैदा किया, या ऊंचे ऊंचे पहाड़ नहीं बनाए, इल्ला इसी इल्ला पर तो कितने मर जाते हैं, हाय हाय तवज्जो चेहरा हो, इसी इल्ला पर तो कितने मर जाते हैं, ला फता इल्ला, हाय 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 हाय। इसी इल्ला पर कितने मर जाते हैं, कुल अस्अलुकुम मलैह अजरन इल्लल मवद्दता फिल कुर्बा वल असर इन्नल इंसान लफी खुस इल्लल लदीना ला इलाहा इल्लल्लाह। अरे भाई कहां है आप, तवज्जो कर रहा हूं, इसी इल्ला पर तो कितनों का दम निकल गया। ला फता इल्ला अली, ला सैफ इल्ला जुल्फकार। मुझे खैबर नहीं पढ़ना, मुझे खंदक नहीं पढ़ना, फिर कभी आया आपकी खिदमत में तो खैबर सुना के जाऊंगा, वो खैबर सुनाऊंगा जो मेरी तारीख में नहीं है, उनकी तारीख में है। कमाल तो ये है कि उधर से फजाइल इधर आ जाए, हाय हाय तवज्जो चाह रहा हूं, उधर से फजाइल इधर आ जाए। खैबर फिर सुनिएगा, तो मेरे मौला के लिए सुल्फकार आ गई। कितनी फजीलतें बयान करूं भाई। अब यहां पर मुझे एक नुक्ता खतीब अकबर का याद आ रहा है, उनकी रूह पुरफुतू के लिए ये साल भी होगा। उन्होंने जब खैबर के वाकये को पढ़ा तो उन्होंने ये बात पढ़ी, बहुत बड़े आलिम अहले सुन्नत हैं शिबली नोमानी, बहुत बड़े आलिम अहले सुन्नत हैं। उन्होंने वाकई खैबर को लिखा, मुझे खैबर नहीं पढ़ना है, मगर माजरत के साथ बात आ गई है तो अर्ज किए दे रहा हूं। शिबली नोमानी लिखते हैं कि खैबर में कोई दरबार नहीं था, वो एक टाट का पर्दा था जो अली ने उठा दिया, वो एक टाट का पर्दा था। आप मेरी तरह मुतवज्जे रहे, शायद इसीलिए मौलवियों के आगे क़िबला और काबा लगाया जाता है कि क़िबले की तरफ से मुंह नहीं फिरना चाहिए। आप मेरी तरह मुतवज्जे रहे, वो कहते हैं कि कोई टाट का पर्दा था जो अली ने उठा दिया, वरना खैबर में कोई दरबार। तो यहीं ठहरे रहिए शिबली नोमानी साहब, आपने अली की ताकत तो बता दी कि अली ने टाट का पर्दा उठा दिया। सवाल इतना है कि जो 39 दिन पहले गए, क्या उनमें इतनी ताकत भी नहीं थी कि वो खैबर का टाट का पर्दा भी उठा दे? और हम तो कहते हैं कि चलिए टाट का पर्दा भी नहीं था,
और हम तो कहते हैं खैबर का वाकया हुआ ही नहीं था, इसलिए कि समंदर से एक घड़ा पानी निकाल दीजिए तो समंदर कम नहीं हो जाता, और एक घड़ा पानी उंडेल दीजिए तो समंदर बढ़ नहीं जाता। वैसे ही अली के फजाइल से बाब खैबर निकाल दीजिए तो फजीलत कम नहीं हो जाती, और रख दीजिए तो फजाइल बढ़ नहीं जाती। इसलिए कि अली को खैबर की थोड़ी जरूरत थी, खैबर को अली की जरूरत थी। अगर ना आते तो इस्लाम का 40वां हो गया। अब मेरे भाई मुझसे थोड़ा सा जुड़ जाए, उनके मिजाज की ये बात है जो खतीब अकबर कहते थे। उसके बाद शिबली नोमानी साहब कहते हैं कि इसमें कौन सी बड़ी बात है, अगर अली ने खैबर को फतह कर लिया वो तो अल्लाह ने रोजे अजल उनके मुकद्दर में लिख दिया था। अब इसे क्या कीजिए, बद्र अली का मुकद्दर, ओहद अली का मुकद्दर, खैबर अली का मुकद्दर, खंदक अली का मुकद्दर, हुनैन अली का मुकद्दर, जमल अली का मुकद्दर, सिफीन अली का मुकद्दर, सूरज को पलटाना अली का मुकद्दर, सितारे को डेहड़ी पर बुलाना अली का मुकद्दर, तलवार पाना अली का मुकद्दर, ना फतह का खिताब पाना अली का मुकद्दर, काबे में पैदा होना अली का मुकद्दर, दोषे नबी पर आना अली का मुकद्दर। कहा है आप तवज्जो दे रहा हूं, सब कुछ तो अली के मुकद्दर में लिख दिया, अब आप क्या कीजिए, बस एक पत्थर उठाइए और अपना मुकद्दर फोड़ दे रही है। मोहब्बत, शुक्रिया मोहब्बतों का। बस आप एक पत्थर उठाइए, इसलिए कि सब कुछ तो अल्लाह ने अली के मुकद्दर में लिख दिया, बच के कहा जाइएगा जन्नत भी जाइएगा तो लिखा भी अली, खड़ा भी अली। दम निकलेगा तो अली, कब्र में पहुंचोगे तो अली, सिरात में पहुंचोगे तो अली, मीजान में पहुंचोगे तो अली, जन्नत के दर पर पहुंचोगे तो अली, हर जगह अली मिलेंगे, हर जगह अली मिलेंगे। बस शायर ने तो ही मिस्रों में बात कह दी कि हर जगह अली मिलेंगे, न दामन बचाइए और बचना अली से है तो जहन्नम में जाए। जहन्नम में जाइए, बस वही मेरा मौला नहीं है, और जहन्नम तो अल्लाह बनाता ही ना। अगर पूरी दुनिया अली की विलायत पर जमा हो गई होती, अली की विलायत पर अगर दुनिया जमा हो गई होती तो अल्लाह जहन्नम को बनाता ही ना। इसका मतलब ये हुआ कि अल्लाह ने जहन्नम को बनाया नहीं है, दुश्मन ने अली ने अपने लिए बनवाया है। इसलिए कि फिर उनको कहां ठिकाना मिलता, वो कहां जाते बेचारे, और पूरी दुनिया लड़ रही है जन्नत जहन्नम, जन्नत जहन्नम, जन्नत जहन्नम, और रसूलुल्लाह फरमा रहे 73 फिरके होंगे, एक जन्नत में जाएगा बाकी सब जहन्नम में जाएंगे, और कुरान कह रहा है कि हर इंसान को उसके इमाम के साथ बुलाया जाएगा। अल्लाह और रसूल की बात में कभी तजाद नहीं होता। ये क्या हो गया कि अल्लाह कह रहा है कि हम इमाम के साथ बुलाएंगे और रसूल कह रहे एक जाएगा बाकी सब जहन्नम में जाएंगे। इसका मतलब यह कि अल्लाह और मोहम्मद मिलके बताना चाहते हैं जब इमाम ही जन्नत में ना जाएगा तो कौम कहां से जन्नत में जाएगी। हैदरी, सुनिए सुनिए मेरे साथ रहे,
मेरे साथ रहे, मेरे साथ रहे। तवज्जो, जन्नत में कौन जाएगा, कौन जाएगा, कौन नहीं जाएगा? कसाब अपने लिए तो दावा, हम सब जन्नत में जाएंगे। शिया ने अली के लिए दावा है, ये जन्नत में नहीं जाएंगे। आपके जहनों को झटका नहीं लगा? हाय हाय, ठीक है, मेरी बात मुकम्मल कर दी इन्होंने। कसाब, हम तो एतराज का जवाब ही नहीं देते, हम तो शुक्रिया अदा करते हैं आपका कि आपको भी इस बात का इल्म है कि जन्नत में जाएगा वो जो जन्नत के बाहर रहता हो। हम तो 24 घंटे जन्नत में आए। चौबीस घंटे जन्नत में हम तो बस सुने बात मुकम्मल कर रहा हूँ, मैं बात मुकम्मल करना चाहता हूँ जल्दी जल्दी। हम तो जन्नत में बैठे हुए, ले जाइए आपको जन्नत मुबारक हो, और हम ऐसी जन्नत में जाएंगे ही नहीं जहाँ मोहम्मद की हुकूमत ना हो। ले जाइए ऐसी जन्नत, हमें नहीं चाहिए जहाँ आले मोहम्मद की हुकूमत ना हो। जन्नत कहते किसे? जहाँ साकिये कौसर, जहाँ शाफ़े महशर, जहाँ खातून जन्नत, जहाँ सरदार जन्नत। अरे भैया, फर्श अदा से बड़ी जगह तो है ही नहीं जहाँ हमारी आमद से पहले साकिये कौसर भी है, शाफ़े महशर भी है, खातून जन्नत भी है। यहाँ सब बैठे हुए मिलकर सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद, सब यहाँ बैठे हुए, सब बैठे हुए यहाँ, तो जन्नत में तो बैठे ही हुए हैं। ले जाइए जन्नत। मुझे याद है, मुझे आपकी बात याद है, मुझे याद है। तो जन्नत जाएंगे सब, सब जाएंगे जन्नत। इसीलिए दुनिया में कह रहा हूं अली अली कीजिए, इसी नाम के सहारे चले जाएंगे सब, सब जाएंगे जन्नत। और जो लड़ रहे हैं जन्नत और जहन्नम पर, तो मैं कहता हूं कोई कुछ है ही नहीं जन्नत और जहन्नम, बस दो जुमलों का फैसला है जिसे अली ने कह दिया मेरा, उसे जन्नत में जाने से कोई नहीं रोक सकता, और जिसे कह दिया तेरा उसे फिर जहन्नम की आग से कोई बचा भी नहीं सकता। तो बस दुआ कीजिए कि अली कह दें, अहले बैत कह दें मेरा, और हमारी शहजादी कह दें जे मेरा। बस यहीं पर मैं अपने मौजू को रोक रहा हूँ आपकी बात। अब मैं अपने मौजू से जरा सा मुत्तसिल, लेकिन मैं ये समझता हूँ ये भी बात इमाम के सिलसिले की है। ये बताइए, 2000 कैमे कयामत आ रही थी, और क्या और सन आ गया 2017, आज कै मार्च है, 1 मार्च, 10:40 हो गए, और अभी तक कयामत नहीं आई। इसलिए कि इन्हें मालूम नहीं है कयामत बाद में आएगी, इमामत पहले आएगी। इन्हें मालूम नहीं है कयामत बाद में आएगी, इमामत पहले आएगी। अब जुमला सुनिएगा, अब इसे क्या कीजिए कि इमाम का आना ही कुछ लोगों के लिए कयामत हो जाए, तो क्या किया जाए? इसलिए कि जब इमाम आएंगे तो दो चीजें लेके आएंगे, सुभान अल्लाह, जब इमाम आएंगे तो दो चीजें लेके आएंगे, एक हाथ में आलम, हाय हाय हाय, सारे सरकार वफा के चाहने वाले बैठे होना, एक हाथ में आलम, एक हाथ में जुल्फकार। हाय, ये मेरे भाई भी साथ आ जाए मेरे,
एक हाथ में आलम, एक हाथ में जुल्फकार, ये जुल्फकार ये आलम, ये जुल्फकार ये आलम, ये जुल्फकार ये आलम। पहले इमाम आलम आगे वो आएंगे जिसने भी चूमने से इनकार किया, फिर जुल्फकार। ये मैंने यूहन्नी पढ़ दिया तारीख में आए, पहले इमाम आलम आगे बढ़ाएंगे जिसने आलम चूमने से। तो ये लेके आएंगे आलम आलम। आज जब आलम निकलता है तो क्या होता हूँ? सोचिए इस दौर में तो मिल जाते हैं जोड़ने वाले। हाय तवज्जो, जब मेरा इमाम आलम लेके आएगा तो फिर किसे ढूंढोगे? अब सुनिए, यहां तक आ गए हैं तो मैं ये दो बंद जरूर पढ़ता हूं। जब यहाँ पर आ जाता हूँ इमाम के सिलसिले से, जब इमाम आएंगे तो अफरा तफरी का आलम होगा। कोई इधर भाग रहा होगा, कोई इधर भाग रहा होगा, कोई कह रहा होगा कि उठेगा शोर, सफे कारजार से भागो, परस रही है अजल जुल्फकार से भागो। कोई कहेगा निकल कर मजार से भागो, सदा किसी की नबी के तैयार से भागो। कब आए जुल्मत तशद्दुद को फाड़ने वाला, फिर आ गया दरे खैबर उखाड़। भाग चलो, जगह हरम में नहीं सुए शाम, जगह हरम में नहीं सुए शाम। भाग चलो, अजल को याद है हम सबके नाम। हाय हाय तवज्जो, अजल को याद है हम सबके नाम। भाग चलो, मिसरा ना रहे कि भागना ही तो है अपना काम। हाय तवज्जो, भागना ही तो है अपना काम। भाग चलो, अमान नहीं है कहीं कारजारे हस्ती में, वो कछार छोड़ के शेर आ गया है बस्ती में। भाग रहे होंगे, सब भाग रहे हैं, खत्म हो गई। अली हक, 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 अली हक। अब मैं नारा लगा रहा हूं, आप जवाब दे। नारा हैदरी, हैदरी बर मोहम्मद व आले मोहम्मद सलावा। ये मंजिल है, ये मारिफत है भाई। जब मेरा इमाम आएगा तो कितनों के लिए क्या मंजिल होगी। इमाम आएंगे, हम सब उस इमाम की आमद के मुंतजर हैं। मेरे मौला फरमाते हैं, मेरे जल्द जहूर की दुआ करो। इसलिए कि वो भी घुट रहा है, जैसे ही बीबी के चलता हुआ दरवाजा गिरा, एक जुमला का मेरे मेहंदी कहां हो। अल्लाह, इसका मतलब इमाम आखिर की आमद जनाब सैयदा के जख्मों का मरहम भी हो। आपकी आवाजें बुलंद हो गई,
खुदा कोई गम न दे सिवाय गमे सरकार सैयद शहदा की, कोई गम न दे आपको सिवाय गमे सरकार सैयद शहदा की। आप रोने के लिए आमादा हो गए। आज मैं सिर्फ एक रवायत पढ़ूंगा मसाहिब की, मगर हाथ जोड़ के गुजारिश है कि रूमाल खाली नहीं जाना चाहिए। जलता हुआ दरवाजा गिरा था ना बीबी पर, शहजादी दरो दीवार के बीच ऐसे आ गई जैसे चक्की के दो पाटों के बीच में घुन फिस जाता। सरो सीना पीट के रोई, इसलिए कि हर मजलिस में सैयदा को हुसैन का पुरसा देते हैं ना। आज हुसैन गरीब को उसकी मां का पुरसा दो। अल्लाह खुनफुज़े मलून ने बीबी के हाथ पर एक ऐसा ताजियाना मारा कि तारीख लिखती है कि बीबी उसके बाद उस हाथ से तस्बीह नहीं पढ़ पाई। मैं बहुत आहिस्ता आहिस्ता मसाइल पढ़ूंगा, आप दिल खोल के पुरसा देंगे। बीबी उस हाथ से तस्बीह नहीं पढ़ पाती थी, वो हाथ हमेशा बीबी की पसलियों पर रखा रहता था। ये बताएं इस मजमे में कोई डॉक्टर भी है भाई? कोई डॉक्टर? अगर कोई डॉक्टर है और नहीं है तो किसी डॉक्टर से पूछिएगा कि अगर इंसान, यह तजुर्बे की बात है, अगर इंसान के हाथ की हड्डी टूटी हो तो प्लास्टर हो जाता है, थोड़ी सी तकलीफ में आराम मिल जाता है। पैर की हड्डी टूटी हो प्लास्टर हो जाता है, आराम मिल जाता है, मगर जिसकी पसलियां टूट गई हो जब मेरी शहजादी सांस लेती थी तो तकलीफ होती थी। अल्लाह अकबर, खुदा कोई गम ना दे आपको। एक दिन शहजादी मेरी नमाज पढ़ रही थी, कायनात का अमीर घर में आ गया, सैयदा को नमाज पढ़ते हुए देखा और तड़प गए। क्यों? क्या इसलिए तकबीर में सैयदा ने सिर्फ एक ही हाथ उठाया? अजीजों मैंने पढ़ दिया और आपने सुन लिया है, सुनिए। एक ही हाथ, कायनात का अमीर तड़प गया। जल्दी से जब सैयदा की नमाज तमाम हुई, अली तड़प के बढ़े, पूछा बीबी आपने तकबीर कही मगर एक ही है हाथ उठाया? काली देख लिया, कहा का देखा है तो सुनिए, खुनफुज ने ऐसा ताजियाना मारा है कि अब सैयदा इस हाथ से तस्बीह नहीं पढ़ पाती, किसी को सलाम नहीं कर पाती है, तकबीर नहीं कह पाती है। ये बात जहन में रखिए, इंशाल्लाह रोते हुए उठेंगे आप। बीबी का एक हाथ काम नहीं करता है ना? बीबी दुनिया से रुखसत हुई, आओ हसन मां का दीदार करो। हसन ने दीदार किया, ज़ैनब मां का दीदार कर लो, उम्मे कुलसूम मां का दीदार कर लो, सब रुखसत हो गए। करबला का शहजादा एक गोशे में खड़ा है, जब तक मेरी मां ना बुलाएगी हुसैन नहीं आएगा, जब तक मेरी मां ना बुलाएगी हुसैन नहीं आएगा। सैयदा का एक हाथ काम नहीं करता, जैसे ही हुसैन ने कहा जब तक मेरी मां ना बुलाएगी, बंदे के हाथ टूटे, दो हाथ बरामद हुए, आ जा मेरे हुसैन आ जा। आ जा हुसैन मेरे आ जा, ये मां आगोश फैलाए हुए है, आ जा मेरे हुसैन आ जा।
हुसैन माँ से लिपट गए, एक वादा किया, माँ आज तुमने बुलाया हुसैन आ गया, कल करबला में मैं बुलाऊंगा चली आना। वो वक्त भी आ गया, हुसैन घोड़े से गिरे, आवाज दी अम्मा पहलू से आवाज आई, मेरे लाल ये माँ झुकी है, शिवर का खंजर जला, सिया दिया जलने लगी, फुरात का पानी ने सो उछला, मुनादी ने सजा दी, अला कुतल हुसैन बिकरबल। महबूद इन बहते हुए आंसुओं का वास्ता है कि इन्हें कोई गम न देना सिवाय गम आले मोहम्मद के। मासूमीन ने फरमाया है कि जब आंखों में आंसू आ जाएं तो दुआ कर लेना, बहुत जल्द दुआ कबूल होती है। महबूद तुझे वास्ता है कि उस वक्त तक मौत ना आए जब तक दीदारे करबला ना हो जाए। ए महबूद वो मंजर तो देख ले जहां अकबर के बरछी लगी, वो जगह तो देख ले जहां कासिम की लाश पामाल हो गई, वो जगह देख ले जहां हुसैन के सरोतन में जुदाई हो गई। महबूद तुझे अजमत अहले बैत का वास्ता कि जो बीमार उन्हें शिफा अता फरमा, बिलखुसूस दुआ है मोहतरमा इस्मत कुरैशी साहिबा, मोहतरमा नसीम अख्तर साहिबा, जनाब अब्दुल मजीद कुरैशी साहब और हमारे शब्बीर भाई, और यहाँ जितने भी अराकीन अंजुमन हैदरी के हैं या मोमिनीन जितने भी बैठे हुए हैं, दुआ फरमाएं कि मोहम्मद व आले मोहम्मद के सदक़े में उन्हें सेहत और सलामती अता हो जाए। बिलखसूस आप अज़्ज़ाद से दुआ है मेरे लिए भी फरमाएं और मेरी वालदा के लिए भी कि जो भी अलील है। और एक दुआ है कि महबूब जुल्म अपनी हदों के पार जा चुका है, जुल्म और जालिम के खात्मे के लिए इमाम को भेज दे ताकि इंतकाम में हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम हो सके। हजरत एक मिनट आपका लूंगा, वो मैं किताब अगर आप देते मुझे। हजरत एक मदरसा है जो सीतापुर में अभी कायम हुआ है, जामियतुल मुस्तफा अल इमामिया के नाम से जो दीनी मदरसा है, और जिसमें वो बच्चे पढ़ रहे हैं कि जो नमाज पढ़ाती हैं और दीनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं, यानी अरबी से उर्दू तर्जुमा कर रहे हैं किताबों का, और बहुत से बच्चे हैं जिसमें अभी सिर्फ जितना बड़ा हाल आपका है इतना ही बड़ा हाल मदरसे के पास है, जिसमें बच्चे रहते भी हैं और पढ़ते भी हैं। मदरसे के ऊपर यानी ऊपर हाल में सिर्फ दीवारें उठ गई हैं, अभी छत नहीं पड़ी है, लेकिन मदरसा अपनी काविशों से आगे बढ़ रहा है और मेहनतों से मदरसा आगे बढ़ रहा है आप ही लोगों के ताबुन से। उस मदरसे ने ये मैगजीन सेमाही यानी तीन महीने पर एक मैगजीन शाये की, जो साल में चार मैगजीन है। आप इसके मिंबर बने ताकि मदरसे को उसको फायदा हो। 200 रुपए सालाना मेंबरशिप, आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं, शब्बीर भाई हैं उनसे रब्ता कर सकते हैं, और अभी जो भाई मेरे नाम नहीं आते मुनव्वर भाई उनसे रब्ता कर सकते हैं, हमारे जफर भाई से रब्ता कर सकते हैं। कल शब शब